एक एक करके हम लोग सारे प्रश्न को देख लेते हैं। ऑनलाइन वाले एकदम ध्यान से समझेंगे और एक एक प्रॉब्लम को बहुत ही शानदार तरीके से देखेंगे, बहुत ही कंसेप्ट के साथ, यूनिक अप्रोच के साथ हम लोग सारे प्रश्न को सॉल्व करने वाले हैं। कह रहा है प्रश्न, यदि रीना अपने घर से निकलकर 3 किलोमीटर प्रति आवर की चाल से चलती है तो वह एक जन्मदिन पार्टी में 20 मिनट क्या होती है, देरी से पहुंचती है। पहला केस में उसे कितने मिनट का देरी हो रहा है प्यारे बच्चे, 20 मिनट। यदि वह अपनी चाल को बढ़ाकर क्या कर देती है, 4 किलोमीटर पर आवर कर देती है तो वह 30 मिनट क्या होती है, पहले पहुंच जाती है उसके घर और जन्मदिन पार्टी वाले स्थान के बीच की दूरी। यहां हमेशा एक रिलेशन यदि आप पढ़े होंगे पता होगा, दूरी बराबर क्या होता है बोलिए, चालों का गुणनफल अब बटा में चालों का अंतर। अंतर का मतलब बड़का में से छोटका घटाइएगा, इनटू समय अंतराल, टाइम गैपिंग। तो यहां अब बताएं, पहला केस में चाल कितना था आपके पास, 3 किलोमीटर पर आवर। दूसरा केस में चाल कितना है बोलिए, 4 किलोमीटर पर आवर। अंतर 4 माइनस 3 कितना, 1। अब हमें निकालना क्या है यहां पर बोलिए, टाइम गैपिंग। तो टाइम गैपिंग कैसे निकालेंगे, अब चीजों को समझिए आप। पहला केस में कितने मिनट का देरी होता है, 20 मिनट। दूसरा केस में कितना मिनट पहले, 30 मिनट। यहां एक चीज आप यदि पढ़े होंगे तो आपको याद होगा, जात सेम रहे तो दोनों समय को क्या करेंगे, घटा देंगे, और जात अलग अलग रहे तो दोनों समय को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। अब कहिएगा सर जात अलग सेम का क्या बात है, क्या लफड़ा है। यहां देखिएगा, यहां क्या हो रहा है, देरी, और यहां क्या है, पहले। इसका मतलब दोनों का जात क्या है, अलग अलग है। तो दोनों समय को क्या करेंगे, जोड़ेंगे। 20 और 30 कितना, 50 मिनट। मिनट को हम किस में बदल दिए, घंटा में। 1 जीरो कट गया, 5 से 4 तिया 12, 6 से 2 बार में, 5 दूनी कितना, 10 किलोमीटर। बनना चाहिए था, ये प्रश्न बना था या नहीं बना था बालक, बन गया था। ये ऑप्शन नंबर बोलिए 2। इसमें 2 तरह का प्रश्न क्रिएट होता है। सबसे पहला आपसे मूलधन पूछेगा और उसके बाद क्या पूछेगा, दर। लेकिन इस प्रश्न में हमसे क्या पूछा है, दर। यदि दर पूछ रहा है तो मूलधन निकाल के हम लोग फिर क्या करेंगे, दर निकालेंगे। साधारण ब्याज पर निवेशित एक निश्चित राशि 2 वर्ष में कितना है बोलिए, तो 1250। जरा बोर्ड पे ध्यान से समझे। 2 साल का मिश्र धन कितना दिया हुआ है हमारे पास, 1200 कितना, 50 हो जाती है। हो जाती है का मतलब क्या है, यह वैल्यू मिश्र धन। और फिर आगे क्या दिया हुआ है बोलिए, 5 साल का मिश्र धन कितना दिया हुआ है, जरा आप हमें बताएं, 2000। क्लियर है यहां तक। तो कितने साल का गैपिंग आ गया प्यारे बालक, 3 साल का। और रुपया में कितने का गैपिंग आ गया, 750। तो ये जो आया वैल्यू, यह क्या आ गया मेरा, SI आया, मिश्रधन नहीं आया। क्या आया, SI आया। अब बताइए डेटा या तो 2 साल या 5 साल। 3 साल का 750 है तो 1 साल का कितना, 250। 1 साल का 250 तो 2 साल का कितना, 500। तो सबसे पहले 2 साल का मिश्रधन कितना दिया हुआ है, 1250। इसमें से हम यदि 2 साल का SI माइनस कर दें,
कितना आ गया बोलिए तो ये आए 750। तो पहला क्वेश्चन तो यही बना कि मेरा मूलधन क्या है, तो आंसर क्या हो गया 750। लेकिन हमसे क्या पूछ रहा था, दर। दर बराबर ब्याज। अब देखिएगा ये तीनों में से कोई भी वैल्यू को ब्याज के रूप में पकड़ सकते हैं, लेकिन जिसको पकड़ेंगे उसी के संगत क्या लेना होगा, समय। अब बताइए हम ब्याज कितना पकड़ लिए यहां पर 250 गुना 100, समय मूलधन कितना है मेरे पास 750। अच्छा 250 ब्याज पकड़े हैं तो समय क्या पकड़ना होगा 1। ये कई बार में कट गया 3, 100/3 का मतलब 33.33%। देखते चलिए तीसरा कोई बनाए थे, कितना है आंसर। चलिए बहुत ही अच्छा, ऑनलाइन वाले भी बताएंगे क्या आ रहा है आपका आंसर, कमेंट एकदम करना है बालक। कह रहा है एक तल पर 4 अलग अलग बिंदु इस प्रकार है कि कोई भी 3 बिंदु संरेख नहीं है। मतलब 4 नॉन कॉलिनियर पॉइंट है, 1 2 3 4 कहीं भी ले लेना है, एक सीध में 3 बिंदु नहीं लेना है। यह प्रश्न कह रहा है उनमें से होकर खींची जा सकने वाली स्ट्रेट लाइन की संख्या क्या होगी। अच्छा आप बताइए स्ट्रेट लाइन के लिए हमें कई गो बिंदु को मिलाना होगा, 2 बिंदु मिलाएंगे तब कई गो सरल रेखा बनेगा, एक सरल रेखा बनेगा, ये बनेगा। अब थोड़ा सा सोचिए आपके पास तल में टोटल कई गो बिंदु है, 4 गो बिंदु है। ध्यान से सुनिएगा कंसेप्ट, तल में टोटल कई गो बिंदु है 4, और सरल रेखा के लिए हमें कई गो बिंदु चाहिए, तो उन 4 में से 2 गो बिंदु को हमें सेलेक्ट करना है। यस या नो, 4 बिंदु में से कोई भी 2 गो बिंदु को सेलेक्ट करेंगे तो क्या बनेगा, एक सरल रेखा। तो 4 में से 2 गो को सेलेक्ट करने का तरीका 4C2 हो गया। यस या नो, तो अब यही जो होगा। अच्छा इसको कैसे लिखेंगे, बहुत बच्चा फॉर्मूला लगाएगा फैक्टोरियल n/n - r फैक्टोरियल इंटू, वो सब नहीं करना है। सुनिए मेरा लॉजिक, यहां कितना है 4 और यहां 2, तो इसको सॉल्व करने का तरीका कहता है जो वैल्यू यहां है इसको पीछे करके चलना है। 4 के बाद क्या आएगा 3, फिर 2, फिर 1, लेकिन कई बार लिखना है 2 बार। 4 के बाद कितना हो गया स्टॉप, और यहां क्या है 2, ये क्या लिखाएगा 2 गुना 1, तो कट गया 2 से कई बार में 3 दूनी 6। मान लिए कल को कभी आपके पास ऐसा आ जाए 11C4, इसको कैसे सॉल्व करेंगे आप दिमाग में चले गया, घटते क्रम में लिखेंगे 11 को, 11 के बाद 10 के बाद 9 के बाद हो गया। कई बार लिखे, क्यों 4 बार लिखे पता चला ना, यहां 4 था। अब इस 4 को क्या करना है 1 तक लिख लेना है घटते क्रम में, 4 3 2, ऐसा कोई भी वैल्यू रहेगा सिंप्लीफाई हो जाएगा ना बालक, अरे यस या नो। चलिए अगला, ये देखिएगा कितने अच्छे ढंग से प्रश्न पूछा है और बहुत बार करवाए हैं। जब 2 तिर्यक रेखाएं 3 समानांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करती है, आपके पास कई गो ट्रांसवर्सल लाइन है बोलिए, 2 गो तिर्यक छेदी रेखा, और कई गो समानांतर रेखा को प्रतिच्छेद करता है 3 गो को। ये हो गया तिर्यक छेदी 2 गो, और 3 गो समानांतर रेखा हो गया। कह रहा है पहली तिर्यक रेखा द्वारा निर्मित अंतःखंड का अनुपात। आप बताइए पहली तिर्यक रेखा ये है, अंतःखंड का मतलब समझे, ये वैल्यू और ये वैल्यू, इसी को क्या कहते हैं अंतःखंड। किस रेशियो में है यह 3 और 4।
तो हमसे प्रश्न में कह रहा है दूसरी तिर्यक रेखा द्वारा अंतःखंड का अनुपात क्या होगा। कुछ याद आया? क्या याद आया बोलिए? दोनों अनुपात आपस में क्या होंगे? बराबर। ये 3 4 तो ये भी 3 और 4 ही। ऑप्शन नंबर बोलिए ए। समझ में आ रहा है ना? ध्यान रखना है कितना भी तिर्यक रेखा हो, क्या कहते हैं, पैरेलल रेखा हो, जय गो रहे उससे मतलब नहीं है। 4 गो 5 गो कितनों दे दे, यदि ये अंतःखंड 5 है और ये आपका 6 है तो 5 के संगत भी क्या होगा? 5 6 के संगत भी 6। रेशियो हर हाल में क्या होगा? सेम होगा। कई बार ऐसा प्रश्न करवाए भी हैं आपको हम। अगला देखिएगा क्या कर रहा है। इसमें आपको एक बहुत ही शानदार सा हम कंसेप्ट दिए होंगे। क्या कंसेप्ट कहता है? यदि कभी भी वस्तु का प्रतिशत लाभ और प्रतिशत हानि आपस में क्या हो? बराबर, या फिर ना लाभ या हानि आपस में क्या हो? बराबर, तो सीपी निकालने का सबसे बेस्ट तरीका दोनों के एसपी को जोड़कर कितना से भागा? 2 से भागा। जरा प्रश्न पढ़िएगा, आप क्या कह रहा है। एक वस्तु को 1920 रुपया में बेचने पर जेम्स द्वारा अर्जित प्रतिशत लाभ 1500 में बेचने पर हुई प्रतिशत हानि के क्या है? बराबर। इसका मतलब प्रतिशत लाभ और प्रतिशत हानि आपस में क्या है? बराबर है। तो वस्तु का जो सीपी होगा क्या हो गया? ये 1920 अब प्लस, फिर बोलिए दोनों के एसपी को जोड़कर कितना से भागा? 2 से भागा। ये तरीका होता है शॉर्टकट निकालने का। कितना आ गया? 0 2 9 5 14 1700 कितना? 10। तो पहला क्वेश्चन तो मेरा यही बनता, वस्तु का सीपी क्या है? तो आंसर क्या हो जाता? बोलिए 1710। लेकिन हमसे सीपी नहीं पूछ रहा है, कह रहा है 10% लाभ अर्जित करना चाहता है तो कितना में बेचना होगा। अब बताइए 1710 है खरीद, 10% लाभ का मतलब 110/100, 11/10। इकाई अंक से काम चलाइए। इकाई अंक क्या आएगा? 1। 1800 कितना? 81 रुपया। ये बताइएगा भाई साहब, पार्टनरशिप बहुत शानदार चैप्टर है और अभी हर एक एग्जाम में, चाहे आप रेलवे का दे रहे हो, एनटीपीसी दे रहे हो, ग्रुप डी दे रहे हो, एसएससी का सीजीएल दें, सीएचएसएल दें, सीपीओ दें, एमटीएस दें, कोई भी वनडे कॉम्पिटिटिव एग्जाम दें, पार्टनरशिप से फिक्स है क्वेश्चन पूछना ही पूछना है। इसलिए ध्यान रखिएगा आप लोग भी। ए, बी और सी कोई व्यवसाय शुरू करते हैं, 6 महीने, 12 महीने, 14 महीने साझेदार करते हैं। तो आपसे कह रहा है यदि उनके लाभ का अनुपात इतना है तो निवेश का अनुपात क्या होगा। बनाने का तो बहुत तरीका नहीं बोलेंगे, एक तरीका जो सबसे बेस्ट है। अच्छा, पार्टनरशिप में आपको पता है प्रॉफिट का रेशियो कैसे निकालते हैं? P बराबर C इंटू T के रेशियो में निकलता है। लेकिन इस बार हमें क्या चाहिए था? यहां बोलिए तो निवेश चाहिए था, मतलब पूंजी चाहिए था। अच्छा, पूंजी कैसे निकलेगा बताइए तो? प्रॉफिट में किससे भागा? टाइम से भागा। अरे यस या नो? अच्छा, अपने सुविधा के लिए जब हम रेशियो निकाल रहे हैं, ये डेटा कट रहा है ना, देखिए तो 2 से कई बार में 2 से इससे क्या हो गया? हमारा कैलकुलेशन आसान। तो अब बताएं ए का प्रॉफिट कितना है? 5 और ए का समय 3। तो ए का पूंजी 5 बटा कितना? 3। पहले प्रॉफिट लिखना है फिर समय। बी के लिए प्रॉफिट कितना है? 4 और बी के लिए समय कितना आ गया? 6। कटा दिए हैं हम बालक।
सी के लिए प्रॉफिट कितना है 7 और समय कितना है बोलिए 7, 7 बटा में कितना 7। अब देखिए ये कट गया कई बार में, 1 2 से कटाइए 3, 2 से कटाइए 2। अब 3 3 और 1, इसका एलसीएम कितना 3 से गुना कर दीजिए, 3 से 3 कट गया कितना 5, 2 और 3। यही क्या हो गया कैपिटल का रेशियो आ गया। लिखते चलें फटाफट, गलती नहीं ना हुआ था दोस्त। ये देखिएगा अब जरा, एज प्रॉब्लम भी एकदम फिक्स है, पूछना ही पूछना है। 14 वर्ष पहले एक पिता की आयु उसके पुत्र की आयु का कई गुना था 3 गुना। चलिए देखिए कितना साल पहले का बात कर रहा है यह 14 साल। ये आज का डेटा नहीं है, आज से कितना साल पहले जरा बताइए आप हमें, आज से कितना साल पहले 14 साल पहले। पिता जो है पुत्र की आयु का कई गुना है 3 गुना है। यदि बेटा का उम्र 1 है तो बाप का उम्र कितना है 3। वर्तमान में पिता की आयु उसके पुत्र के आयु का कई गुना है 2 गुना है। वर्तमान का मतलब आज। बाप जो है बेटा का कई गुना है 2 गुना है, बेटा 1 तो बाप 2, तो दोनों के वर्तमान आयु का क्या पूछ रहा है योग। अच्छा सबसे पहले आप बताएं यहां से यहां का गैपिंग कितने साल का है 14 साल, तो गैपिंग तो दोनों में सेम आना चाहिए था। क्या 3 से 2 1 से 1 क्या सेम है गैपिंग? तो गैपिंग को सेम बनाने का तरीका कहता है 3 और 1 का अंतर कितना 2, इसमें कितना से मल्टीप्लाई 2 से। 2 और 1 का अंतर कितना 1, इसमें कितना से मल्टीप्लाई 1 से मल्टीप्लाई करने से कोई फायदा नहीं है। अब जैसे गुना किए 2 दूनी और 2 एकम 2। अब बताइए 3 से कितना हो गया 4, 1 से कितना आ गया, दोनों में देखिए तो सेम बढ़त देखने को मिला ना। इसी 1 यूनिट का मान कितना है बोलिए 14। 1 यूनिट का मान 14 साल है, तो आपसे क्या कह रहा है पिता और पुत्र की वर्तमान आयु का योग। योग का मतलब 4 2 कितना 6, 14 6 के कितना आ गया 84 ईयर। चलिए अगला देखते चलिए आप, नेक्स्ट नंबर। ये बताइएगा इसका आंसर बताइए कौन सा होगा। किसी भी मूलों की प्रकृति किस पर निर्भर करती है प्यारे बालक बताइए। डिस्क्रिमिनांट b² माइनस कितना 4ac। d का मान क्या होता है बोलिए b² माइनस 4ac पर निर्भर करता है। यस या नो? अब हमें देखना है यह ग्रेटर देन है कि लेस देन 0 है कि इक्वल टू 0 है। आपके पास दिया हुआ है क्वाड्रेटिक इक्वेशन 3x² प्लस 6x माइनस 5 बराबर में क्या है 0 है। अब जरा आप हमें बताएं b का मतलब x का कोफिशिएंट 6 का स्क्वायर माइनस 4, a का मतलब 3 और c का मतलब माइनस में कितना 5, तो 36। पूरा कैलकुलेट मत कीजिए, 4 तिया 12 पंचे, इतना तो हम कंफर्म है ये ग्रेटर देन क्या है 0 है। तो ग्रेटर देन 0 होगा तो रूट्स जो होगा रियल एंड अनइक्वल, रियल एंड क्या होगा बोलिए अनइक्वल होगा, ये कंडीशन होता है। अब उठाइए आप ऑप्शन बताइए कौन सा होगा। 2 और 2 से अधिक हल होंगे कई हो न, कोई भी मूल वास्तविक नहीं। अरे भाई हर हाल में रियल होगा, वास्तविक और क्या होंगे असामान्य। बात समझ में आ रहा है ना? अच्छा इसका कंडीशन क्या है बोलिए तो
मूल वास्तविक नहीं है तो इसका मतलब क्या होगा यह लेस देन 0। वास्तविक और असामान्य का मतलब ग्रेटर देन 0। वास्तविक और समान का मतलब b² माइनस 4ac वाला। लिखते चलिएगा फटाफट। हर एक तरह का प्रश्न हम आपके समक्ष लाते हैं प्यारे बच्चे, इसलिए टेस्ट सीरीज एकदम लगाते रहिए। बिना टेस्ट का कुछ होने वाला नहीं है। एक पाठ्यक्रम में कुल 892 पृष्ठ हैं। टोटल कितने पृष्ठ हैं बोलिए? 800 कितना है? 92। इसमें 2 भागों में बांटा गया है। पुस्तक के एक भाग में पहले भाग की तुलना में 52 पृष्ठ क्या है? कम है। आपसे पूछा किस भाग के बारे में है? दूसरे भाग। यदि दूसरका भाग का बोला तो हम दूसर के भाग को क्या पकड़ लिए? x पकड़ लिए। तो प्रश्न में कह रहा है दूसरे भाग में पहले भाग से 52 पृष्ठ क्या है? कम। मतलब इसमें 52 कम है तो इसमें 52 क्या होगा? ज्यादा होगा। पहला भाग में x प्लस कितना, तो अब यही दोनों मिलाकर कितना आ गया बोलिए? तो सॉल्व हो गया है। बोलिए x बराबर 400 को सॉल्व कर लीजिएगा आप। लीजिए इसको बना दीजिए जल्दी से। 34,500 से कितना बढ़ गया बोलिए? 38,640। पहले वेतन था 34,000 कितना? 500। अब कितना हो गया बोलिए? 38,640। तो कितना बढ़ा? 4,140 बढ़ा। कहां से? 34,000 अब गुना कितना? तो कटकुट करके बताइए आप हमें कितना? 12%। इस सब में कुछ न है। ये प्रॉब्लम तो बहुत रिपीट हो रहा है एग्जाम में दोस्त, बहुत ज्यादा। 36 संख्या का माध्य कितना है बोलिए? 42। बाद में यह पता चला कि एक संख्या 47 को चूकवश 41 पढ़ा गया। दी गई संख्या का सही माध्य क्या है? सबसे पहले आप बताइए हमें पढ़ना कितना था? 47। और हम पढ़े कितना? 41। जो पढ़ना था उसे लाना है और जो गलती से पढ़े उसे क्या करना है? इसका मतलब अभी भी हमें इसमें कितना का वृद्धि करना है? 6 का वृद्धि करना है। पहले से औसत कितना है? 42। 6 बढ़ाना है। टोटल कै गो संख्या है? 36 गो। हर एक में 6 का वृद्धि, मतलब 0 पॉइंट कितना? 6 एकम 6। फिर कितना आ गया? 4 16। कौन सा जा रहा है? 42.16 या लगभग में 17। अगला ये इसका आंसर बताइए। ये सब चीज एकदम जुबा पे होना चाहिए। जब कभी 2 कोनों का योग कितना हो जाए? 90, तो साइन के स्क्वायर का सम कितना होगा? 1। कॉस के स्क्वायर का सम 1। टेन का प्रोडक्ट 1। कॉट में प्रोडक्ट में भी 1। साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर में क्या होगा? प्लस। टेन और कॉट वाले में क्या होगा? इनटू में होता है। अब बता दीजिए इसका मान कितना और इसका भी, तो रेशियो। अब कोई बच्चा कहेगा सर कैसे 1 हो गया? जिनको नहीं पता है 68 को हम इसको कॉस स्क्वायर क्या लिख सकते हैं? क्योंकि 90 डिग्री है तो साइन किस में चेंज होके लिखाता है? कॉस में। स्क्वायर था तो लगाए साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर कितना? 1। उसी तरह इधर भी चलेगा, लेकिन ये सब मुजवानी खींचना था। ये बताइए ए की आयु बी की आयु की 2 गुनी है और बी की आयु सी का कितना है? 1/3। बी का आयु सी का 1/3 है।
सी को 3 माने तो बी कितना, 1 और ए कितना, 2 गुनी है 2। ए बी सी का योगफल 3 1 4 2 6, 6 यूनिट का मान कितना, तो ए और बी के आयु का योगफल 3 यूनिट। बोलिए 7 21। ये तो हलवा हो गया क्वेश्चन। हाँ, ये क्वेश्चन लाजवाब कंसेप्ट का है भाई साहब। कोई बनाए थे? छियानवे, 192, 144 और 200। आप जो कंसेप्ट लगा रहे हैं उसके अनुसार सब सही है, लेकिन आंसर होगा चारों ने। अब सीखिएगा, थोड़ा सा आप मिस्टेक कर गए। क्या मिस्टेक किए, देखते हैं क्या आंसर होगा, हमें भी नहीं पता है ना। 48, ए बालक सुन, 48, 72 और एक अन्य संख्या x का लघुत्तम 500 कितना दिया हुआ है, 76। तो नीचे दिए गए में कौन किसका मान होगा, x का। ऐसे प्रश्न में हम हमेशा आपको यह बोले हैं कैसे चलना है, बाय ऑप्शन। यहां भी बाय ऑप्शन चले, लेकिन बाय ऑप्शन में हुआ क्या, अच्छा ऑप्शन से चलने का मतलब जो भी एक्स होगा इन्हीं चारों में से ना होगा। अरे यस या नो। और यह एक्स एलसीएम को पूरा पूरा क्या करेगा, काटेगा। एक्स के वही मान होंगे जो एलसीएम को पूरा पूरा काटेगा। और बदकिस्मती यहां यह है कि चारों ऑप्शन क्या कर रहा है, आप देखिए जरा, जो भी 96 मारे वो आगे चेक नहीं किए है ना। 96 देखे क्या है, इसको काट रहा है, नहीं काट रहा है। 96 भी सही है, गलत नहीं है, समझ में आ रहा है ना। लेकिन रुक जाइए, 96 क्या होगा, अभी रुक जाइए। क्या 96 इसको काट रहा है, देखिए तो नहीं काट रहा होगा। कई बार में काट रहा है ये, 6 बार में काट रहा है। 228, 88, ये 3 बार में, ये 4 बार में, चारों तो काट रहा है। अब तो फंस गए चक्कर में। तो अब यहां पे काम आएगा आपका तरीका, सुनिएगा क्या। बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। सिंगल ऑप्शन अभी तक जो बनाते थे उसमें क्या होता था, सिंगल ऑप्शन काटता था, वही मार के हम लोग क्या करते थे, बढ़ जाते थे। लेकिन अब यहां सीखिएगा आप, एलसीएम 48 का पहले फैक्टर तोड़िए। 16 तिया 2 का पावर गुना, इसका फैक्टर यही होगा। अरे ऐसे ना। अच्छा 72 का मतलब 8 गुना 9, 8 का मतलब 2 का पावर और 9 का मतलब 3 का। अब यहां x है, x का भी कोई ना कोई फैक्टर टूट रहा होगा। अरे यस या नो। तो अब बताइए जरा ध्यान से, इन सब का एलसीएम कितना है, बोलिए तो। 500 कितना है, 76 है। अब 576 का तोड़िए फैक्टर, आप कैसे तोड़ें इसको बोलिए। ये देखिए तो 16 से भी कट रहा है, 16 6 के 96, 32 से भी कट रहा है, 64 से भी कट रहा है। ये इसका मतलब 2 का पावर कितना, 6 इंटू 64 न 6 के 54, 3 का स्क्वायर। देखिए तो फैक्टर सही है ना। 64 गुना कितना आ गया, ये 9, न 4 के 36, न 6 के 54, 3 57, बिल्कुल सही है। अब यहीं पे कंसेप्ट सीखिएगा, क्या होता है कंसेप्ट। 2 का पावर 6 गुना 3 का पावर 2। अब जरा ध्यान से सुनिए, एलसीएम में मैक्सिमम पावर कितना है 2 का, क्या यहां है, यहां है। इसका मतलब यह है कि जो भी x होगा, जो भी क्या रहा होगा, इसी में 2 का पावर मैक्सिमम क्या आएगा, 6 आएगा। अब बाकी कुछ भी ना रहे
तो भी आंसर सही है आपका। बात समझ में आ रहा है ना? अब जरा ध्यान से समझिएगा, 3 का पावर 2 तो है ये ना है, तो हम x को 2 का पावर 6 मतलब कितना 64 भी लेंगे तो भी एलसीएम ये आएगा, या फिर 2 का पावर 6 तो एकदम जरूरी है इंटू 3 का पावर 1 भी पकड़ेंगे तो एलसीएम यही आएगा, क्योंकि 3 का पावर मैक्सिमम तो 2 इसका है, मतलब 64 तिया 4 तिया 12 192 भी आंसर मेरा क्या है सही है। या फिर 2 का पावर 6 गुना 3 का पावर 2 576 भी पकड़ेंगे तो भी एलसीएम यही आएगा। इसका मतलब यह है कि x का जो मान होगा वह या तो क्या होगा 64 या 192 या 576। ऑप्शन के अनुसार क्या होगा 192। बहुत शानदार कंसेप्ट है, लिख लीजिएगा दोस्त। किसमें पूछा है पता है? बोलिए बोलिए जरा, सुन के हंसी आएगा। ग्रुप डी 2022 बाबू, ग्रुप डी को हल्के में नहीं लेना है ना? अच्छा प्रश्न है दोस्त। चलिए अगला, आप लोग ग्रुप डी को हल्के में ले लेते हैं, हंसी मजाक में है बहुत हल्का, लेकिन कुछ कुछ क्वेश्चंस रहता है जो छोड़ा देगा। अभी सीआई का करवाएंगे ना ग्रुप डी वाला क्वेश्चन, कुछ कुछ सीआई तो ऐसा पूछ ले है कि उस सब का हवा टाइट कर दे रहा है। लिखिएगा, अब इसको बना, इसको तो सब बच्चे बनाए होंगे, आंसर बोल दें। देखिएगा क्या कह रहा है यहां पर, 5 पुरुष और 6 महिला। तो एकदम आसान सा प्रश्न है दोस्त। अरे भाई 5 पुरुष 5 मेल और कितना है बोलिए 6 वुमेन, ठीक है। कितना दिन है यहां 6 दिन है, जबकि 3 पुरुष और कितना है 5 वुमेन, कितना दिन है बोलिए 9 दिन। हो गया, कटाइए 3 से 3 बार में, 3 से कई बार में 2, एक बार में लिखिए 5 दूनी 10 3 तिया 9, कई गो मेल बचेगा 1 मेल। 6 दूनी 12 5 तिया 15, इधर आ गया 15 में 12 गया। तो पहला क्वेश्चन तो यही बहुत बार पूछ देता है, मेल और वुमेन के एफिशिएंसी का रेशियो क्या होगा, तो आंसर 3:1। लेकिन अब जरा आप हमें बताएं ध्यान से, टोटल वर्क कैसे निकलेगा। 5 मेल के जगह क्या 3, 6 वुमेन के जगह 1, 5 तिया 15 और 6 कितना आ गया 21, कितना दिन में कर रहा है 6। अब यही काम हमें किससे कराना है बोलिए, 3 पुरुष और 2 वुमेन। मेल के जगह 3, तो 3 तिया 9 और 2 एकम 2, 9 दू कितना 11, कितना दिन डी दिन, तो 6 एकम 6 दूनी 12, अब बटा में 11, यही डी आ गया, मतलब 11.5/11। जल्दी जल्दी कलम चलाइए, ये तो आपको पता ही है। सबसे पहले यहां रैकरिंग कई गो पर है बताइए, 2 गो पर, तो 400 कितना -4, अब बटा जय गो पर रैकरिंग उतना 9, अब बिना रैकरिंग वाला 0, कितना आ गया यहां से बोलिए 400 कितना 20, ये 0 कट गया, 3 से कई बार में 14 और 3 से 33। इस सब में समय नहीं देना है। अगला, ऐसे प्रश्न को यदि लॉजिक पता है तो डायरेक्ट भी बना दीजिए। आपसे क्या कह रहा है, टंकी में पूर्ण रूप से पानी भरी हुई, आयतन पूछा जा रहा है। आयतन में πr² इंटू एच, पाई का मतलब 22/7, 11 का मल्टीपल यदि दिखे काम चला लीजिए, 5 1 6 नहीं, 5 2 7 नहीं, 3 2 5, 5 1 6 नहीं, 8 3 11। क्या ये आ रहा था?
जिनको लिखना है पूरा लिखिए। अरे बेलनाकार है तो आयतन क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर एच। ये बता दीजिए इसको, जैसे आप सॉल्व करना है कीजिए, मेरा तरीका। 3 का स्क्वायर कितना 9, 9 का क्यूब हो गया, 2 का क्यूब 8 का, 9 का क्यूब 729, 8 का स्क्वायर है कितना 9 4 13, 3 वाला इकाई अंक 700 कितना 93। अगला, द्विघात समीकरण के मूलों का गुणनफल पूछा है। अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या होता है, सी का मतलब कांस्टेंट टर्म जिसमें एक्स नहीं हो 6, ए का मतलब एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट 6/3 कितना 2। ये देखिएगा, ऐसे प्रश्न को हमेशा कैसे बनाएं, ऑप्शन कौन सा आया था बाबू बताइए। सबसे पहले यहां दशमलव, कई अंक है 1 2 3 4 5 6, दशमलव के बाद टोटल कई गो अंक 6, ऑप्शन में भी 6 अंक, 4 2 6 3 9 नहीं, 2 2 4 4 8 नहीं, 3 3 6, ऑप्शन नंबर कौन सा, सी नंबर। अगला बनाए, यहां तो डायरेक्ट क्या लग गया बोलिए, फॉर्मूला। क्या होता है फॉर्मूला, ए प्लस बी प्लस सी का होल स्क्वायर, याद है कि नहीं को, ए प्लस बी प्लस सी का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर प्लस 2ab प्लस 2bc प्लस, अब जरा समझिएगा ध्यान पूर्वक, ए स्क्वायर यहां तक तो सब चारों ऑप्शन में मैच कर रहा है, बैठे भी चारों ऑप्शन मैच कर रहा है, यस या नो। अच्छा अब बताइए 2ab, तो यहां माइनस लगल है, 4 तिया 12 दूना 24ab, इसका मतलब ये नहीं होगा, ये तीनों जा रहा है। फिर 2bc, 4 दूनी 8 दूनी 16, माइनस माइनस क्या हो गया प्लस 16bc, ये दोनों ये भी नहीं होगा। अब फिर कितना 2ca, 3 दूनी 6 दूनी 12 वाला जाएगा, ये 6 है। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा बोलिए, ए नंबर। क्या बन गया था,